सो ये गाइस अपने पास है आज Yamaha R153 मॉन्स्टर एडिशन। आप देख सकते हो इसका मैं आपको साउंड सुनाने वाला हूँ। देख सकते हो, मैं चालू करता हूँ इसको। चालू हो रही है, स्टार्टर ऑन, कोई कोल्ड स्टार्ट देता है। स्टार्ट हो चुकी है गाड़ी। अब देखिए साउंड, खतरनाक साउंड आ रहा है। ये मॉन्स्टर एडिशन है।